फ्रेंड, तो मैं बना रही हूँ साबूदाने की खीर। देखिए सोमवार का व्रत है सावन का। मैं उस व्रत में नमक नहीं खाती हूँ, इसलिए और खाया भी नहीं जाता है। खाली साबूदाने का खीर में इसमें साबूदाना भिगो के मैं पहले ही डाल देती हूँ, दूध और चीनी, बस इतनी चीज़ें डाली हूँ। देखो